मलक जी देखता नहीं लगती इतना तेरी वीडियो नहीं होती कैमरा सामने आना जल्दी कर दो में आऊंगा मैं 2 मिनट दो एक मिनट नमाज पढ़नी रोटी खा लेट हो गया मैं बस नमाज पढ़ रहा हूं रोटी जाना एक बार तुम नमाज पढ़ो ऐसी बातें चलेगी मन से भला करिए नमाज पढ़ो जल्दी कर तो रोटी इसको नहीं खाना कैसी आ जाए
गोल्ड की चल एक्सेल का एक्सेल के मैंने के बोले तो सी है आइल बंद का ऐसा आइल बंद आइल पे आइल कैसे की ठीक है आइल लास्ट में मैं लैग होगा गेट खोल गेट पे छट में पराठे पराठे रुपये दान लावा शॉर्ट कॉपी मैंने क्या कर लेना
पे स्टैंड ला रहा काफी और के देख जब मैंने स्टार्टर रोटी का टाइम है बस अज लगे